ये बना है पेंटागन। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो, मतलब कि मैंने इस पूरे को डिवाइड किया है 5 हिस्सों में। और इस तरह तो गाइस हम आपके भाई रखते हैं, नाम है छोड़ जा। क्या गाइस आप देख सकते हो क्या मस्त यहाँ पे मैंने होल किए हैं, और यहाँ पे मैंने 5 होल एक लाइन में किए हैं। तो भाई साहब टोटल स्पीकर बताओ कितने लगेंगे। ठीक है, ये 3 कॉलम है और ऐसे रोग आप देख सकते हो भाई साहब कितनी है। तो भाई ठीक है, आई होप आपने कमेंट कर दिया होगा कि भाई कितने स्पीकर इसके अंदर लगने वाले।